अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं 10 बेस्ट टाइपिंग वेबसाइट के बारे में। जिस वेबसाइट को हम लोग देख रहे हैं उसका मैंने एक शो बना दिया है, तो आप यहाँ पर इसको देख सकते हो कि टॉप 10 वेबसाइट में सबसे पहला है typing.com, जिसके बारे में लिखा हुआ है लर्न देन गेट सर्टिफिकेट। यहाँ सर्टिफिकेट आपको मिलेगा और इस तरीके से वीडियो को आप पॉज करके भी देख सकते हो कि इसमें क्या क्या किस वेबसाइट पे आपको मिलने वाला है, कहाँ आप प्रैक्टिस कर पाओगे और कहाँ आपको लेसन्स मिलेंगे, कहाँ आपकी स्पीड बढ़ेगी और कहाँ आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। तो पहला वेबसाइट है यहाँ जहाँ आपको सर्टिफिकेट के साथ प्रोवाइड किया जाएगा, तो ये है typing.com। दूसरा वेबसाइट है हमारा टाइपिंग बाबा, जिस पे आप किसी भी लैंग्वेज को सीख सकते हो। हिंदी के अलावा इंग्लिश के अलावा आप हिंदी वगैरह जो भी है वो सारे को इस वेबसाइट से आप सीख सकते हो। यहाँ आपकी अगर स्पीड अच्छी हो गई तो आप अपने टाइपिंग को अगर सीख चुके हो बेसिक इंग्लिश में, तो आप अपने स्पीड को बढ़ाने के लिए इस वेबसाइट का यूज़ कर सकते हो, जिसका नाम है keybr.com। यहाँ है नेक्स्ट वेबसाइट typingstudy.com। typingstudy.com में बहुत सारे लेसन्स हैं, आप प्रैक्टिस करोगे, प्रैक्टिस करते ही आपको अंदाज मिल जाएगा कि आपकी टाइपिंग क्या लेवल पे है। और यहाँ टाइप 10fastfingers.com, ये काफ़ी फेमस वेबसाइट है जिस पर आप अपने आपको एडवांस टाइपिंग स्किल दे सकते हो। यहाँ है आप अपने फ्रेंड के साथ अगर टाइपिंग करना चाहते हो एज अ गेम, जैसे आप गेम खेल के टाइम वेस्ट करते हो, यहाँ पर आप अपने टाइपिंग स्किल को बढ़ा सकते हो टाइपिंग करके अपने फ्रेंड्स के साथ। यहाँ टाइप फास्टर है, ये rata.com, इस पे भी आप टाइपिंग करने के बाद आप अपने नाम का सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवा सकते हैं। नेक्स्ट वेबसाइट है टाइप रश, इस पे आप कार और शिप ये सब मतलब एक तरह से गेमिंग आप कर सकते हो टाइपिंग स्किल्स के साथ। ठीक है, आप टाइप करते रहो और आपको लगेगा आप गेम खेल रहे हो। यहाँ typingclub.com है, ये भी एक अच्छा वेबसाइट है जो स्कूल वगैरह को भी प्रोवाइड करता है। तो आप इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हो कोई भी वेबसाइट के बारे में, तो आप मुझे कहना, मैं इसके लिए स्पेशल वीडियो बना दूंगा। यहाँ typingio.com है, आईओ typing.io है, ये कोडिंग वगैरह प्रोग्रामर वगैरह के लिए ज़्यादा अच्छा है उसका प्रैक्टिस के लिए। तो ये टॉप 10 वेबसाइट्स हैं जिसको अब मैं देखो, अब मैं इसे आपको ले जाता हूँ उसके वेबसाइट पर रियली कि आज के टाइम में ये वेबसाइट किस तरह का इसका इंटरफेस लुक है। ये पहला वेबसाइट हो गया, दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया। ठीक है, ये फोर्थ वेबसाइट देख लो, आप फिफ्थ देख लो, ये सिक्स्थ वेबसाइट है हमारा, और ये 7 हो गया, ये 8 हो गया, 9 हो गया और ये 10 हो गया। मैंने नंबरिंग किया है उसके लेवल के हिसाब से, नहीं 10 वेबसाइट थे बस मैंने नंबरिंग कर दी। कौन बेस्ट है वो आप देख लो। ठीक है, थैंक यू सो मच।